अलार्म तुम्हारी मौत का टाइम बताता है। देखो, ये बात सुनकर डर लग सकता है। एक आदमी हर दिन सुबह 4:13 पर उठता था, अलार्म बिना बजे। उसे लगा ये सिर्फ आदत है, लेकिन असल में कुछ और था। उसने एक दिन सीसीटीवी लगाया और क्या देखा, रात ठीक 4:13 पर एक परछाई उसके बेड के पास खड़ी होती थी, बिल्कुल शांत, बस उसे घूरती रहती। उसी हफ्ते 4:13 पर उसका हार्ट अटैक से निधन हो गया। कहते हैं, जब मौत पास आती है, शरीर पहले ही समझ जाता है। क्या आपने कभी ऐसे टाइम पर अचानक उठने का अनुभव किया है?